वराछा विस्तार से रेलवे स्टेशन की ओर गरनाले के गर्डर से टेम्पो टकराने पर 2 लोग घायल हो गए। टेम्पो की छत पर गरनाले की हाइट केस गर्डर टूटने के कारण हादसा हुआ। दुर्घटना के कारण घटनास्थल पर ट्रैफिक जाम हो गया। वजनदार गर्डर गिरने से कोई भी दुर्घटना न होने से प्रशासन ने राहत का अनुभव किया। सूरत रेलवे स्टेशन के पास गरनाले के गर्डर के साथ टेम्पो भिड़ जाने से लोहे का वजनदार गर्डर नीचे गिरने पर टेम्पो की छत और कांच टूट गया। इसके अलावा गरनाले के पास बैठे मोची के पैर पर गर्डर गिरने से वह गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना की जानकारी मिलते ही तुरंत ट्रैफिक ब्रिगेड का स्टाफ स्थल पर पहुंचकर 108 तथा पुलिस को सूचित किया। दमकल स्टाफ की स्थल पर पहुंचकर वजनदार गर्डर को क्रेन की मदद से हटाकर फंसे मोची को बाहर निकाला, जबकि 108 की टीम घायल व्यक्ति को चिकित्सा के लिए स्मीमेर अस्पताल में ले गई। दुर्घटना के कारण गरनाले पर यातायात बाधित हो गया। ब्यूरो रिपोर्ट TV9 इंडिया।